अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। ये सुजुकी कल्टस है 1314 मॉडल। इसमें एरर ये आ रहा है कि जब गाड़ी रनिंग में हो ना, इसका जो आरपीएम है ना वो काफ़ी सारा फ्लक्चुएट करते हैं और इसकी हीट वाली गेज देखेंगे आप, वो एच पर चली जाती है। तो अगर गाड़ी आइडल पर खड़ी हो फिर भी जो इसका आरपीएम वो फ्लक्चुएट करने लग जाता है, लेकिन जब गाड़ी रनिंग में हो ना तभी जो इसकी हीट वाली गेज है ना वो एच पर चली जाती है फुल पर, और आरपीएम भी काफ़ी सारा फ्लक्चुएट करता है। और जब गाड़ी आइडल आरपीएम पर खड़ी हो तब भी जो इसका आरपीएम है ना वो फ्लक्चुएट करता रहता है। तो गाड़ी को डायग्नोस किया है तो नो डीटीसी है। अभी गाड़ी को मैनुअली चेक करते हैं, जो भी एरर आता है ना फिर अल्हम्दुलिल्लाह से उसको क्लियर करते हैं और आपके साथ भी शेयर करते हैं। गाड़ी अभी आइडल पर है, सही है। इसकी सारी जो रीडिंग है ना वो ऑटोमेटिकली ना अप डाउन हो रही है। आरपीएम दिखाता हूँ। अभी आरपीएम आप इसका देख सकते हैं, अपनी आइडल और स्टेबल पोजीशन से ना काफ़ी अबव है, 1400-1500 ऊपर है। इसको होना चाहिए था 700 कुछ पर होना चाहिए था। तो ये अभी थोड़ा फ्लक्चुएट कर रहता है, बाज़ दफ़ा तो ये काफ़ी सारा आरपीएम अप डाउन होता है। यहाँ से ना वायर ब्रेक्स हो गई हैं, ये देख रहे हैं। ये सिग्नल वाली वायर है, ये 5 वोल्ट है और ये वाली ग्राउंड है। ये टीपी सेंसर का ग्रिप है, कनेक्टर है, ठीक है। आरपीएम फुल फ्लक्चुएट करता था। और इधर देखें, यहाँ से भी ना ये ब्रेक है, वायरिंग इसकी हमने खोली हुई है सारी, ठीक है। अभी गाड़ी चेक करते हैं, इंशाल्लाह क्लियर होगी। ये तीनों वायर है ना टीपी सेंसर की, हमने वो डाली हुई है। ये ग्राउंड वाली है, ये सिग्नल वाली है, ये 5 वोल्ट वाली है। ये हमने तीनों नई डाली हैं। अब ऊपर से वायरिंग को टीप कर देंगे इंशाल्लाह से। ये देखें, ये टीपी सेंसर का ग्रिप है, ठीक है। इंस्ट्रूमेंट पैनल का रजिस्टर हमने इसका ओपन कर लिया है। आप देख सकते हैं ये जो इसकी सर्किट की लाइनें है ना ये जल गई थी, इसको ओके किया अल्हम्दुलिल्लाह। ये वाली जो इसकी ग्राउंड वाली वायर है ना, ये वाली ब्लैक वायर, इस पे ब्लू धारी है, इसमें ग्राउंड है। टेस्टर की एक प्रोब ना हमने प्लस 12 वोल्ट पे लगाई है और दूसरी को ना इसमें ग्राउंड चेक कर रहे हैं। एक ये इसकी वायर है ग्राउंड वाली, ये देखिए टेस्टर ऑन हो गया है। और दूसरी इधर है जिसकी सर्किट की लाइन उड़ गई थी ना, ये देखिए, ठीक है। टेस्टर ऑन है। यहाँ पे इसका है ग्राउंड, ग्राउंड इसका मतलब आ रहे हैं। बाद दफ़ा आपको मल्टीमीटर से भी चेक करना पड़ जाता है कि 12 प्लस वोल्ट के और 12 ग्राउंड के 12 वोल्ट वो पूरे आ रहे हैं या कम आ रहे हैं। टेस्टर तो जलता है लेकिन वो ग्राउंड या प्लस 12 वोल्ट ना पीछे से कम आ रहे होते हैं, फॉल्ट वहीं का वहीं रहता है। तमाम सेंसरों की रीडिंग अब अल्हम्दुलिल्लाह से ओके है। अभी आपको इसका आरपीएम चेक करवाते हैं। गाड़ी अभी रनिंग पोजीशन में है। तो अगर गाड़ी को हम कोई 50 से 60 मीटर भी चलाते थे ना, जो इसका आरपीएम है ना वो काफ़ी फ्लक्चुएट करने लग जाता था, ज़ीरो पर आ जाता था। अब अल्हम्दुलिल्लाह से गाड़ी को हमने 15 से 20 किलोमीटर ना अब इसका रोड टेस्ट कर लिया है। अब आरपीएम माशाल्लाह से ओके है, जो एरर था वो क्लियर हो गया अल्हम्दुलिल्लाह।